एक छोटे से गांव के पास रेलवे ट्रैक के किनारे एक चंचल बंदर रहता था। एक दिन उसे एक छोटा सा मुरझाया हुआ आम का पौधा मिला। बंदर ने सोचा कि अगर वो इसकी देखभाल करे तो शायद ये एक बड़ा मीठे आमों वाला पेड़ बन जाए। वो रोज पानी लाता, सूखी घास हटाता और पौधे से बातें करता। धीरे धीरे पौधा फिर से हरा होने लगा और कुछ महीनों में वह एक सुंदर बड़ा आम का पेड़ बन गया। एक सुबह बंदर ने देखा कि पेड़ की टहनी पर एक तोते ने छोटा सा घोंसला बना लिया है। बंदर मुस्कुराकर बोला, जहाँ प्यार से कुछ उगाया जाए वहाँ जिंदगी खुद रास्ता ढूंढ लेती है।